इन्फर्नो गार्डियन पहला हमला करता है, आग की पूरी शक्ति एलिमेंटल किंग पर। फ्रॉस्ट फैंटम अपनी बर्फ की शक्ति से एलिमेंटल किंग को चुनौती देता है। थंडर टाइटन बिजली के तूफान के साथ एलिमेंटल किंग पर हमला करता है। लेकिन जब तीनों सुपर हीरोज एक साथ हमला करते हैं और विजेता है एलिमेंटल किंग, अपनी सारी शक्तियों के साथ वह सबसे शक्तिशाली सुपर हीरो बन गया।